सो हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू एन अनदर वीडियो। तो फ्रेंड, आज की वीडियो में मैं आपको 40+ पॉपुलर साउंड इफेक्ट प्रोवाइड करने जा रहा हूँ। ट्रस्ट में ये सारे साउंड इफेक्ट कॉपीराइट फ्री हैं और ये सारे साउंड इफेक्ट आप अपनी वीडियो में यूज करके अपनी वीडियो को और भी इंटरेस्टिंग बना सकते हो। इस वीडियो में लाइक कुछ इस तरह के साउंड इफेक्ट आपको स्क्रीन पर शो होंगे, तो जल्दी से तुम अपनी कॉपी को खोल लो और जो साउंड इफेक्ट तुमको पसंद आए सिंपली उसका नेम नोट कर लो, ताकि बाद में तुमको कोई साउंड इफेक्ट ढूंढने में प्रॉब्लम ना हो। इन सारे साउंड इफेक्ट का डाउनलोड लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नहीं मिलेगा। डाउनलोड लिंक आपको कहां पर मिलेगा मैं वीडियो को लास्ट में बताऊंगा, सो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना ताकि कोई भी साउंड इफेक्ट मिस ना हो जाए। सो लेट्स बिगिन टू द वीडियो। Yes! Huh? Hey! तो अभी फ्रेंड्स हमने सारे साउंड इफेक्ट को प्ले कर लिया है। आपको जो भी साउंड इफेक्ट अच्छा लगे आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि इनको डाउनलोड कैसे करना है। आपको सिंपली इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर आपको एक सीक्रेट इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर एक न्यू वीडियो ओपन हो जाएगी, उस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चला जाना है और वहाँ पर आपको साउंड इफेक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको सारे साउंड इफेक्ट देखने को मिल रहे हैं। जो भी आपको साउंड इफेक्ट अच्छा लगे आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। सो आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।